वो कौन सा खाना है जो इस्लाम में हराम है? नंबर 1, ओरियो। इस्लाम में ओरियो खाना हराम है। ओरियो बिस्किट के ऊपर एक साइन बना होता है। ये साइन एक बाल नामी बुत का है जिसकी लोग पूजा करते हैं। नंबर 2, डोरिटोस। इस्लाम में डोरिटोस खाना हराम है क्योंकि इसमें सूर का गोश्त शामिल किया जाता है। नंबर 3, इस्लाम में जापानी फूड खाना हराम है क्योंकि उसमें सोया सॉस होती है। नंबर 4, इस्लाम में डार्क चॉकलेट खाना हराम है क्योंकि उसमें अल्कोहल होता है। बेशक इस चैनल को एक सच्चा मुसलमान ही सब्सक्राइब